हरिडामड़ा स्थित पंचवटी आश्रम आराध्य देव श्री श्री रघुनाथ क्षेत्र मंदिर में कार्तिक पूर्णिमा उपलक्षे सत्संग भजन और नाम संकीर्तन अनुष्ठित होती। हरिबोल हुलहुली पंचवटी आश्रम भावभक्ति और आध्यात्मिक परिवेश सृष्टि होता। डॉक्टर सुदर्शन पंडा, डॉक्टर सुशील महापात्र, डॉक्टर पूर्णचंद्र मिश्र समेत साधु सन्त विद्वान मंडली उपस्थित रही। यह अवसर में बांछानी बेहेरा, शंकर मेहर, सुशील साहू को संबर्धित कर आश्रम परिचालना निर्देशिका संजीता मिश्र तत्वावधान में समुदाय कार्यक्रम परिचालित होता बेले पंचवटी आश्रम अध्यक्ष ज्योतिर्विद आचार्य सदाशिव मिश्र पौरोहित्य करथिले। ब्यूरो रिपोर्ट ओडिशा। हरे कृष्ण